माननीय बंधुवर सादर वंदे, जय श्री गंगा, नमस्कार। आज के इस कोरोना काल में जो एक जानलेवा बीमारी है उसको दूर रखने के लिए अपना स्वास्थ्य स्वस्थ होना बहुत जरूरी है। स्वस्थ रखने के लिए या रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ाने के लिए अपने को एक आयुर्वेदिक काढ़ा का बता रहा हूँ जो इसके बहुत उपयोगी है और इससे अपना स्वास्थ्य उसके रोग से संघर्ष करने के लिए हमेशा तैयार रहेगा। इसमें उपलब्ध सभी सामग्री लगभग अपने रसोई में या अपने घर में उपलब्ध है, या इसमें जो भी सामग्री अपने यहाँ अवेलेबल है उससे भी ये काढ़ा बनाया जा सकता है। जैसे कि सामग्री इलायची, ये पूरी सामग्री 4 सदस्यों के लिए रखी गई है। आपके यहाँ जितने सदस्य है उसके अनुपात में ये सामग्री कम या ज़्यादा की जा सकती हैं। जैसे इलायची 2, लौंग 4-5 लें, दालचीनी, अदरक, तुलसी पत्र, नीम के पत्ते, अमरूद के पत्ते, नीम गिलोय, धनिया पाउडर, अजवाइन, काली मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर और गुड़, ये पानी में मिला के ये सभी सामग्री को अच्छी तरह इतनी उबालें कि अपन जैसे 4 गिलास हमने 4 सदस्यों के ले ली तो कम से कम 1 गिलास, पौन गिलास या आधा गिलास या पौन गिलास हो जाए। और उसमें सबसे बाद में गुड़ मिला के आप इसका सभी सदस्य एक साथ बैठ के इसका उपयोग करें। पाउडर बनाने से क्या इसका पानी में कस अच्छा आएगा तो ये ज़्यादा अपने को लाभदायक रहेगी। ये पाउडर है, सब मिला देते हैं अपने इसमें। ये मीठे नीम के पत्ते हैं, इसको भी अपन इसमें छोटे छोटे पीस करके डालने से जल्दी इसकी उबाले में अच्छा फायदा रहता है। फिर ये अमरूद के पत्ते हैं, ऐसे ये नीम गिलोय के पत्ते हैं, उपलब्ध हो तो ये भी डालना चाहिए तो ये अच्छा रहता है। तो अपन जरा सा कूटना पड़ेगा जिससे अपने को ये भी डाल करके इसमें डाल दें। डालकर जो गिलास पानी मैंने ले रखा है उसमें इसमें डाल देते हैं और इसको उबालने के लिए अपन रख देते हैं। बंधुओं, ये इतना उबाले कि 1 गिलास का कम से कम आधा नहीं तो पौन गिलास तो होना ही चाहिए ताकि ये अच्छा उबल के इसमें सारी चीज़ों का अच्छा कस आ जाए। 10 मिनट तक अच्छा उबालने दें। ये अच्छा उबल गया, उसके उपरांत इसमें ये गुड़ अपन ज़रा सा डालें और उसके बाद और तुरंत इसको वापस अच्छा उबलने के लिए छोड़ दें। जब अच्छा उबल जाए तो इसके छान कर फिर इसका सेवन करना ज़्यादा लाभदायक रहेगा। इसके संबंध में 2-3 बातें बताना और आवश्यक है। कृपया ये सुबह सुबह खाली पेट लेवें। इसके लेने के पूर्व आधा घंटे पहले भी कुछ नहीं लेना चाहिए और बाद में भी कुछ नहीं लेना चाहिए, इससे ज़्यादा लाभदायक रहेगा। दूसरा, बच्चे छोटे हो तो उसको उसी की मात्रा के अनुसार उनको आधा कप या जो भी ज़रूरत हो वैसे देवें। तीसरा महत्वपूर्ण है, यदि किसी स्त्री के कोई गर्मी की बीमारी, चूँकि इसमें 2-3 आइटम गर्म है, लौंग, काली मिर्च आदि, अतः गर्भवती महिला या कोई बीमारी वाली महिला को कृपया विशेषज्ञों की राय से ही ये काढ़ा देवें।